श्वास रोग, क्षय रोग, दमा रोग, मोती जीरा, किसी भी प्रकार की खांसी, सिर में दर्द रहना, नेत्र रोग होना, मुंह आना या फिर मुंह में छाले होने, मसूड़ों का दर्द, दांत रोग, चेचक निवारण, हाथ पैरों में बांटे आना, ऐंठन रहना। यह जो पौधा देख रहे हैं यह ऐसे ही अनेक औषधीय गुणों से भरपूर है और यह हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के साथ साथ यह हमारे बहुत सारे रोगों को नष्ट करता है। जो व्यक्ति इसके बारे में जानते हैं वह इसे देखते ही पहचान गए होंगे और जो नहीं जानते हैं वह इसको अच्छी तरह से पहचान लें, जान लें। इसको विभिन्न भाषाओं में अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे संस्कृत में वासा, वासक, अडूसा, बिशोटा, अरूस, हिंदी में अडूसा, बिशोटा, अरूस, मराठी में अडुलशा, आडुसो, गुजराती में अरडुसो, अडूसा, अल्डुसो, बंगाली में वासक, वसाका, वासक और तेलुगु में पैद्यमानु, अद्दासारामू, तमिल भाषा में एदाडड, अरबी में हुफारिन, कून, पंजाबी में वांसा, अंग्रेजी में मालाबार नट और लैटिन में आधा टोडा वास्का के नाम से जाना जाता है। इसके फूलों का रंग सफ़ेद तथा पत्ते गहरे हरे रंग के होते हैं और यह स्वाद में जो फूल होते हैं वह मीठे फीके होते हैं। पत्ते जड़ का स्वाद कड़वा होता है। यह बहुत ही आसानी से उपलब्ध होने वाला पौधा होता है। यह भारतवर्ष में कंकरीली भूमि में स्वयं ही झाड़ियों के समूह में उगते हैं। इसका जो स्वभाव है वह खुशक तथा गर्म प्रवृत्ति का होता है, लेकिन इसके फूल शीतल प्रवृत्ति के होते हैं। अब जानते हैं इसको किस प्रकार से प्रयोग करना चाहिए जिससे हम इसका सही तरीके से लाभ उठा सकें। जिन मित्रों को किसी भी प्रकार की खांसी है, सूखी खांसी है या कफ वाली खांसी है, तो वह इसके 3 से 4 पत्तों का रस निकाल लें और उसमें समान मात्रा में शहद मिला करके, यानी 1 चम्मच रस और 1 चम्मच शहद मिला करके दिन में 3 बार लेने से किसी भी प्रकार की खांसी 2 या 3 दिनों में ही ठीक हो जाती है। जिन मित्रों के दांतों में दर्द रहता है, पायरिया की समस्या है, दांतों में कैविटी रहती है, यदि वह इसकी तने की दांतों नियमित रूप से करें तो दांतों का दर्द, दांतों से बदबू आना, मसूड़ों से खून आना और पायरिया की शिकायत लगभग 7 दिनों में ख़त्म हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, जिन मित्रों को दाद है, खाज है, खुजली है, तो अडूसे के ताज़ा नरम पत्ते यानी कोमल पत्तों को तोड़कर और उसमें आम या हल्दी मिलाकर गाय के पेशाब के साथ उसको अच्छी तरह से पीसकर चटनी जैसी बना लें, यानी उसका लेप बना लें और उसको दाद, खाज, खुजली पर लगाएं तो यह कुछ ही दिनों में दाद, खाज, खुजली को नष्ट कर देता है। जिन मित्रों के सिर में दर्द रहता है, आधा सीसी दर्द है, तो वह अडूसा के फलों को छाया में सुखाकर महीन पीसकर 10 ग्राम चूर्ण में थोड़ा गुड़ मिलाकर 4 खुराक बना लें। सिर दर्द का दौर शुरू होते ही 1 गोली खिला दें तो सिर दर्द में तुरंत ही आराम मिलता है। यदि मुंह में छाले हो गए हैं तो अडूसा के 2 से 3 पत्तों को चबाकर उसके रस को चूसने से छालों में भी बहुत आराम मिलता है। जिनको श्वास रोग की समस्या है तो अडूसे के छोटे पेड़ का पंचांग, जड़, तना, पत्ती, फल और फूल को छाया में सुखा करके और उसको कूट पीसकर और कपड़े में छानकर 10 ग्राम की मात्रा में प्रतिदिन फंकी लेने से श्वास रोग ठीक होते हैं। जलोदर एक बहुत ही महत्वपूर्ण समस्या है और इसमें हमारे उदर में यानी पेट में पानी पड़ जाता है। जितना इसको निकालते हैं और उतना ही पानी बढ़ता चला जाता है। जलोदर में आप जो भी नियमित रूप से मेडिसिन ले रहे हैं उसे लेते रहें। यदि आपको जलोदर की समस्या है तो आप 10 से 20 मिलीलीटर इसका स्वरस 2 से 3 बार पिलाने से मूत्र वृद्धि होती है, जिसके द्वारा यह पानी मूत्र के द्वारा बाहर निकल जाता है। अन्न ज्वर, टाइफाइड की समस्या बहुत ही आम बात है। टाइफाइड में ना तो कोई खाना पीना लगता है और मनुष्य नित्य प्रति सूखता हुआ चला जाता है। मोती जीरा में भी यह बहुत अधिक लाभकारी है। इसकी जड़ का चूर्ण बना लें और 3 से 6 ग्राम अडूसे की जड़ के चूर्ण को नित्य प्रति यदि इसकी फंकी ली जाए तो यह मोती जरा, टाइफाइड, अन्न ज्वर जैसे रोग को मात्र 2 से 3 दिन में ही ठीक करने की क्षमता रखता है। तो मित्रों, मैं उम्मीद करता हूं कि यह जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।